राम राम भाई। आज है डे 2 और मैं हूं तुम्हारा इंडियन मंकी। तो आज का व्लॉग इंडियन मार्केट से स्टार्ट है दोस्तों। बहुत भूख लग रही है, कुछ खाने को देखते हैं। और हाँ, ये रही वो स्टूल। तो दोस्तों सुबह का ब्रेकफास्ट तो हो रहा है। आप किसी से पूछेंगे कि यहाँ घूमने की जगह कौन सी है, फिर मिलते हैं। तो भाई मैं निकला हूँ पूरी दुनिया घूमने। आंटी, दिल्ली में घूमने की जगह कौन सी है? दिल्ली में तो इंडिया गेट है। ओके। आप सौरभ जोशी हो ना, जो व्लॉग बनाते हो? पोपत हो गया दोस्तों। वाह ताऊ, क्या चाय बनाई है भैया ने। ये कनॉट प्लेस की चाय है, असली मजा आ गया। दोस्तों अब खाएंगे दिल्ली की बिरयानी। अरे ताऊ, बड़ा ही कमजोर लेग पीस है। चिकन को पोलियो हो गया था क्या? दोस्तों अब मिलते हैं दूसरे व्लॉग में। मैं जाऊंगा इंडिया गेट। बाय, फॉलो जरूर कर लेना। बाय।